Okay, good morning everyone. So let us start today's topic, drainage system in the peninsular India. Okay, drainage system is a river system of peninsular India. Okay, so look at here, this is the western coast of India and this is the eastern coast of India. Okay, the western coast of India we have Arabian Sea, and the eastern coast of India we have Bay of Bengal, and the south we have in the Indian Ocean. Okay, that's why India is called peninsular India, means southern India is called peninsular India. Okay, so the peninsular river of India is divided into two parts, the east flowing rivers and the west flowing rivers. Okay, so east flowing river, which river that flows east to and up to Bay of Bengal, means which river that flows eastward and drain up to Bay of Bengal is called east flowing rivers, and which river that flows westward and drain up to Arabian Sea is called west flowing rivers. Okay, so the major east flowing river of India is Godavari, Krishna, Kaveri and Mahanadi. Okay, this is a major east flowing river of peninsular India. Okay, so first one is Godavari rivers. Okay, Godavari is the largest peninsular river of India. It is the largest peninsular river of India and it is the second largest river of India after Ganga. Okay, and its length is about 1465 kilometer. Okay, and it is originate from Brahmagiri Hills in Nasik district in Maharashtra. Okay, Maharashtra ki Nasik district se Brahmagiri Hills se jo hai originate hoti hai, and after originating in Maharashtra, the river enter into Telangana, then Andhra Pradesh, then Chhattisgarh and then Odisha. Okay, and many tributaries join up to this river on left and right bank. The left run river is the first one is Purwa, second one is Vardha, Pain Ganga, next one is Vain Ganga, and the last tributary is Indravati. Okay, these are left bank tributaries of Godavari. Okay, and the right bank tributaries is the two important tributaries is, the first one is Pravara and second one is Manjira. Okay, this is a left and right bank tributaries of Godavari. Okay, and the mouth point of this river is Rajmundri. It is in Andhra Pradesh. ठीक है, यानी राजमुंद्री लास्ट माउथ पॉइंट है जहां से, जिसके बाद जो है ये आपके बे ऑफ बंगाल में जाके जो है ड्रेन हो जाती है. ठीक है, एंड यहाँ पे जो है काफी इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, सेंट्रल टबैको रिसर्च इंस्टीट्यूट. ठीक है, वो आपका जो है राजमुंद्री में ही है. ठीक है, राजमुंद्री जो है आंध्र प्रदेश में. ठीक, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. ठीक है, यू नो दैट व्हाट इज सोर्स पॉइंट ऑफ रिवर एंड व्हाट इज माउथ पॉइंट ऑफ रिवर. ठीक है, source point of river, when a river originate in this point is called a source of river, and when river meet the sea or ocean is called mouth of river. Okay, ये आप पहले से जानते हो. ठीक है, okay, this is a Godavari river. Okay, and second one is the most important river is Krishna river. Okay, this is the second largest peninsular river. It is the second largest peninsular river and its length is about 1000 kilometer. Okay, 1000 kilometer, and it's originate in Mahabaleshwar Hills. Mahabaleshwar
हिल्स, ओके, महाबलेश्वर हिल्स इन सतारा डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र, ठीक है, महाबलेश्वर से ओरिजिनेट होती है एंड मैनी ट्रिब्यूटरीज जॉइनिंग कृष्णा रिवर्स. फर्स्ट लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज इज भीमा एंड मोसी, ओके, एंड द राइट साइड ट्रिब्यूटरीज इज वीना, कोयना, पंचगंगा, मलप्रभा एंड लास्ट वन इज घटप्रभा, ठीक है, ये सारी ट्रिब्यूटरीज हैं जो आपकी जो है कृष्णा रिवर के साथ जो है राइट बैंक से जो है मिलती है, ठीक है. एंड द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज विच वन इज द वेरी इंपॉर्टेंट डैम, अलमाटी डैम, विच वन इज कृष्णा रिवर, ठीक है, जो आपका कृष्णा रिवर पे अलमाटी डैम, कई बार जो एग्जाम में पूछा जाता है अलमाटी डैम जो है कौन से रिवर पे है, तो आपका कृष्णा रिवर पे है. इसके अलावा एक और डैम भी है नागार्जुन सागर डैम, ये भी आपका जो है कृष्णा रिवर पे ही है, ठीक है. सो नेक्स्ट वन इज कावेरी रिवर. कावेरी इट इज नोन एज गंगा ऑफ द साउथ, ठीक है, गंगा ऑफ द साउथ यानी साउथ की गंगा भी इसको कहा जाता है, इसको कावेरी रिवर को, ठीक है. एंड दिस रिवर ओरिजिनेट फ्रॉम ब्रह्मगिरी हिल्स इन कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट, कर्नाटका ब्रह्मगिरी हिल्स, ओके, इन कर्नाटका एंड इट इज जॉइन बाय हेमावती सिमसा अकरावती, हेमावती सिमसा अकरावती एंड द राइट बैंक इज काबिनी एंड भाविनी, काबिनी एंड भाविनी, ओके, एंड इट इज फ्लोज टू स्टेट्स मेनली कर्नाटका एंड तमिलनाडु, ठीक है, इट्स फ्लोज टू स्टेट्स कर्नाटका एंड तमिलनाडु, दो स्टेट में जो है बहती है, ठीक है. और इस पे जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट डैम है, आपने एक हॉलीवुड मूवीज भी उस पे बनी हुई है, 999 डैम आपने सुना होगा, ठीक है, तो वो जो है आपकी जो है तमिलनाडु कर्नाटका और जो आपका पुदुचेरी है उसके बीच में काफी कंट्रोवर्सीज पे रही है, ठीक है, तो वो जो 999 डैम है वो आपकी जो है कावेरी रिवर पे ही बना हुआ है, ठीक है, ये काफी बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ठीक, ओके. एंड द लास्ट मेजर रिवर इज महानदी, ओके, महानदी मीन्स अ बिग रिवर, नाम से ऐसा लग रहा है कि बहुत बड़ी होगी, वैसे है नहीं, ठीक है, बाकी के अगर हम कंपेयर करें तो उसके अकॉर्डिंग जो है ज्यादा जो है बड़ी नहीं है. इट्स लेंथ इज अबाउट 860 किलोमीटर, ओके, इट्स 860 किलोमीटर एंड महानदी रिवर राइज इन हाईलैंड्स ऑफ छत्तीसगढ़, इट इज राइज अप टू हाईलैंड ऑफ छत्तीसगढ़ देन गोज अप टू ओडिशा, ओके, एंड मेनली इट फ्लोज इन ओडिशा, ओके, एंड देन इट ड्रेन अप टू बे ऑफ बंगाल, ओके, सो दिस इज अ मेजर पेनिनसुलर रिवर ऑफ इंडिया, ओके, महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी, ओके. सो जो नेक्स्ट टॉपिक होगा उसमें हम जो है वेस्टर्न जो फ्लोइंग रिवर होंगी उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, ओके, थैंक यू.